हेलो गाइस, स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल ऑसम फैक्ट्स में। तो आज हम बात करेंगे दुनिया के टॉप 10 बिगेस्ट क्रूज़ शिप्स के बारे में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। इंसानी खोज और समुद्र के सफ़र का गहरा नाता है। खैर, मैं जब भी किसी क्रूज़ शिप के बारे में सोचती हूँ तो मेरे जहन में सबसे पहले टाइटैनिक का नाम आता है, लेकिन अब ये तो संभव है नहीं। लेकिन उससे भी कहीं बेहतर और बड़े शिप आज समुद्र के तल पर फर्राटा भरते हैं। तो आज हम आपको अपने इस वीडियो में दुनिया के 10 सबसे बड़े क्रूज़ शिप के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, नंबर 1 पर आता है एरे ऑफ द सीज़। ये है दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज़ शिप। इस शिप का संचालन दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग कंपनी रॉयल कैरेबियन इंटरनेशनल द्वारा किया जाता है। इस शिप की लंबाई कुल 1187 फीट या 360 मीटर है। इस शिप के निर्माण में 1.8 बिलियन अमेरिकन डॉलर खर्च किए गए थे। दोस्तों, हमारी लिस्ट में नंबर 2 पर आती है ओसिस ऑफ सीज़। ओसिस ऑफ सीज़ दुनिया की सबसे बड़ी शिप एरे ऑफ सीज़ की सिस्टर शिप है। इसकी लंबाई भी 1187 फीट है, लेकिन इसके निर्माण में 1.4 बिलियन डॉलर खर्च हुआ था और ये दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी शिप है। इस पर एक साथ 6000 लोगों ने सफ़र कर नया कीर्तिमान बनाया था। दोस्तों, हमारी लिस्ट में नंबर 3 पर है नॉर्वेजियन एपिक। नॉर्वेजियन एपिक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी क्रूज़ शिप है। इस शिप की लंबाई 1061 फीट है। इस शिप पर कुल 31,000 वर्ग फुट जगह है। इस शिप पर लगभग 5,000 लोगों के लिए जगह है। दोस्तों, हमारी लिस्ट में नंबर 4 पर है फ्रीडम ऑफ द सी। फ्रीडम ऑफ द सी दुनिया की चौथी सबसे बड़ी क्रूज़ शिप है। इस शिप की कुल लंबाई 1112 फीट है। इस शिप पर 4375 लोगों के लिए जगह है और इस पर कुल 3634 कमरे हैं। तो दोस्तों, नंबर 5 पर है इंडिपेंडेंस ऑफ सीज़। इंडिपेंडेंस ऑफ सीज़ दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी शिप है। इसकी लंबाई भी पिछले शिप के ही बराबर है। हमारी लिस्ट में नंबर 6 पर है क्वीन मैरी 2। क्वीन मैरी 2 दुनिया की पहली मेजर ओशन लाइनर थी। इस जहाज़ का निर्माण क्वीन मैरी 2 के समय सन 1969 में किया गया था। इस शिप की लंबाई 1130 फीट है। दोस्तों, हमारी लिस्ट में नंबर 7 पर है नॉर्वेजियन ब्रेकवे। नॉर्वेजियन ब्रेकवे दुनिया की 7वां सबसे बड़ा क्रूज़ शिप है। न्यूयॉर्क के होम टाउन पोर्ट पर ये सबसे बड़ी शिप है। इस शिप की कुल लंबाई 1066 फीट है। हमारी लिस्ट में नंबर 8 पर है प्रिंसेस रॉयल। प्रिंसेस रॉयल दुनिया की 8वीं सबसे बड़ी क्रूज़ शिप है। इस शिप की लंबाई 1082 फीट है। इस शिप पर ग्लास और मार्बल का बेहतरीन काम किया गया है। अपने आप में ये चलता फिरता महल है। तो दोस्तों, हमारी लिस्ट में नंबर 9 पर है SCDM वीना। इस जहाज़ का निर्माण एकेडमी पुरस्कार विजेता इतालवी अभिनेत्री सोफिया लोरेन से प्रेरित होकर किया गया था। दोस्तों, हमारी लिस्ट में नंबर 10 पर आता है MSC प्रेजियोसा। MSC प्रेजियोसा दुनिया की 10वीं सबसे बड़ी क्रूज़ शिप है। इस शिप पर बच्चों के आकर्षण का मुख्य केंद्र वाटर स्लाइड और कैसल वाटर पार्क है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें।